हेलो एवरीवन। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आज 12 सितंबर 2018 को भूकंप आया है। तो आप लोगों को बता दें कि ये कब आया है और कितने की स्पीड से आया है और कितने किलोमीटर का था और कहाँ कहाँ पे इसका इफेक्ट पड़ा है। तो आपको बता दें सबसे पहले कि ये 5.3 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से आया है और 7 किलोमीटर दूर तक ये गया है। मतलब 7 किलोमीटर तक इसका रेंज था और इसका इफेक्ट बांग्लादेश, इंडिया और भूटान पे पड़ा है। और इसका जो टाइमिंग है कि कब आया है तो आपको बता दें कि 10:20 सुबह सुबह में 12 सितंबर 2018 को आया है। और इसे ये तो खैर स्पीड बहुत ज़्यादा है अर्थक्वेक का। तो और इसका जो मिला है सेंटर वो असम के आसपास है, जहाँ जहाँ से यह स्टार्ट हुआ है। तो यही है अर्थक्वेक के बारे में। और ज़्यादा जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।